जी वेलकम बैक खवातीनों हजरात, एक बार फिर आपको हम सब की तरफ से, हिदायत की पूरी टीम की तरफ से, हिदायत की कंट्रोल रूम क्रू की तरफ से सबको आपको बहुत बहुत ईद मुबारक कहते हैं। और आज हमें हमारे साथ खुशकिस्मती है कि हम तमाम बूढ़ों के साथ एक बच्चा है जो कि हमें जो है, हम उससे भी बहुत कुछ लर्न कर रहे हैं और हम उनकी किरत से भी महसूस हो रहे हैं। तो जैगम बेटा, आप हम आपको ऐसे जाने नहीं देंगे, आपको भी हमें जो है कुछ अपनी आपकी सुना, आप पोइट्री भी बहुत जो है आपकी बहुत खूबसूरत होती है, हम उससे भी एक बारी जो है थोड़ा सा मुस्तफीद होना चाहेंगे। शुक्रिया बहुत। मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो मजलिस इमाम हुसैन में जो बूढ़े होते हैं वो भी जवान हो जाते हैं। लेकिन देखिए, मैं तो वैसे कलरफुल बूढ़ा कहा था, आपने मान लिया, भाई के साथ ज्यादती कर दी आपने। हमारे सामने सारे जवान बैठे हुए हैं माशाल्लाह। भाई मैं तो पता ही है सब, और जन्नत में यूं सब जवान होंगे, बूढ़े ये नहीं। बिल्कुल देखिए, बच्चे और जवान के दरमियान बूढ़े अच्छे लगते हैं। नहीं नहीं, वैसे मैंने तो ऐसे कहा था, आप सच मुझे हमें बूढ़ा बना दिया, चले कोई बात नहीं, आपका आपके लिए हम बूढ़ेंगे वाकई, बल्कि हम उसके मानने वाले हैं जो सैयदना शबाब अहले जन्नत है। बिल्कुल माशाल्लाह, क्या बात कही आपने, वाकई इंसान का अज़म अज़म जो है वो अल्लाह जवान होना चाहिए, उसका अकीदा जवान। जी जैगम, आप क्या कुछ, तो ये इंशाल्लाह फारसी में और इंग्लिश में, भाई पहले कह रहे थे कि हमारे भी व्यूअर्स बहरीन और जो ईरान से जो सुनते हैं माशाल्लाह हमारे हिदायत टीवी के ऊपर, तो उनके लिए भी फारसी पढ़ोगा, जो जवानान और जो अंग्रेज़ी के जो ज़बान बोलते हैं उनके लिए भी हम पढ़ेंगे। और ये इमाम मेहदी के लिए है, तो इंशाल्लाह हम उनके इंसार बनेंगे, उनकी जल्दी से ज़हूर हो जाए इंशाल्लाह। اگه یه روزی پا بده دیدن روی ماه تو، اگه یه روزی پا بده با گوشه نگاه تو، حاجتم و خدا بده دیدن روی ماه تو، اگه یه روزی پا به دل با گوشه نگاه تو، حاجتم و خدا به دل، دلی به تو بستم، دل پریشونه شده دل مستم، دیوونه دیوونه تا که با تو هستم، غم نمیمونه ای عزیزم، دلی به تو بستم، دل پریشونه شده دل مستم، دیوونه دیوونه تا که با تو هستم، غم نمیمونه ای عزیزم. بیا ابا ساله ای گل فاطمه، بیا ابا ساله ای گل فاطمه، بیا ابا ساله ای گل فاطمه، ای عزیزم. بیا ابا ساله ای گل فاطمه، بیا ابا ساله ای گل فاطمه، بیا ابا ساله ای گل فاطمه، ای عزیزم. Your love and your love that we will always see, your happiness is untuned for melody. Your love and your love that we will always see, your happiness is untuned for melody. And to every pain you are the remedy, your Abba Saleh Madadi, your Abba Saleh Madadi. بیا ابا ساله ای گل فاطمه، بیا ابا ساله ای گل فاطمه، بیا ابا ساله ای گل فاطمه، ای عزیزم. بیا ابا ساله ای گل فاطمه، بیا ابا ساله ای گل فاطمه، بیا ابا ساله ای گل فاطمه. We are here to celebrate
Every dream and every fantasy is of you, Master, and your endless beauty. Every dream and every fantasy is of you, Master, and your endless beauty. That you say my name, Allah, make me worthy, Ya Abba Saleh Madadi, Ya Abba Saleh Madadi. I want to go with you to Karbala. When will you call me back to Jamkaran? I want to go with you to Karbala. When will you call me back to Jamkaran? Because of my sins, your tears can now be seen. Please make me worthy to be a Zahirin. Because of my sins, your tears can now be seen. Please make me worthy to be a Zahirin. Grant me martyrdom alongside my Mahdi, Ya Abba Saleh Madadi, Ya Abba Saleh Madadi. Bi Ya Abba Saleh, ey gol-e Fatime. Bi Ya Abba Saleh, ey gol-e Fatime. Bi Ya Abba Saleh, ey gol-e Fatime. Ey Habiba, Bi Ya Abba Saleh, ey gol-e Fatime. Bi Ya Abba Saleh, ey gol-e Fatime. Bi Ya Abba Saleh, ey gol-e Fatime. Ey Azizam, دیدن روی ماه تو اگه یه روزی پا به دل، دیدن روی ماه تو اگه یه روزی پا به دل، با گوشه نگاه تو حاجتم و خدا به دل. دلی به تو بستم، دل پریشونه شده، دل مستم دیوونه دیوونه، تا که با تو هستم غمه نمیمونه. ای عزیزم، دلی به تو بستم، دل پریشونه شده، دل مستم دیوونه دیوونه، تا که با تو هستم غمه نمیمونه. ای عزیزم، بیا با ساله ای گل فاطمه، بیا با ساله ای گل فاطمه، بیا با ساله ای گل فاطمه. ای عزیزم، عشق اول فاز، عشق حسین، عشق حسین، عشق علی، عشق علی، عشق نبی، عشق نبی، عشق خدا، هرچی خدا بخواد خمونه. عشق اول فاز، عشق حسین، عشق حسین، عشق علی، عشق علی، عشق نبی، عشق نبی، عشق خدا، هر چی خدا بخوان همونه. حسین یا حسین یا حسین، اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. माशाल्लाह ज़ेगम ने तो एक समा बांध दिया था, फिर दिल नहीं लग रही, खामोश हूँ, खामोश हूँ। नाज़रीन, ये समा, ये मेहनत, ये मोहब्बत, ये ईद की तैयारी और उसमें हिदायत की टीम की तरफ से, हिदायत की इंतज़ामिया की तरफ से आपको मुबारकबाद। और देखें कि किस कदर खूबसूरत हमारे साथ ये जवान, ये आवाज़, इसका पैशन, इसकी तरबियत, कि इसको सुन, देखना तो अच्छा लगता ही है, सुनना भी बहुत अच्छा लगता है और बातें करना भी बहुत अच्छा लगता है। हम यहाँ चाहेंगे कि आपकी टेलीफोन कॉल्स आएँ, आप अपनी ईद के हवाले से भी बात करें। और इस वक्त ज़ैगम ने जो शुरू में खिरत से इब्तदा की थी और अभी आपने बेहतरीन खूबसूरत शायरी फ़ारसी और अंग्रेज़ी ज़बान में सुनी और इस कदर शानदार कलाम, ज़ैगम कलाम किसका था जो आपने पढ़ा? ये कलाम, ये फ़ारसी बहुत बड़े मेरे पसंदीदा शायर महमूद करीमी, महमूद, वो माशाल्लाह वो भी जिंदा है, हाज महमूद करीमी, भाई भी जानते हैं माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत है उनके, ये तो बहुत पुरानी कहानी, जो अंग्रेजी है मैंने खुद ही लिखा हुआ है। वाह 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 वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बहन कहाँ से बात कर रही है? मैं निगर जैदी बात कर रही हूँ। सबसे पहले आप तमाम लोगों को मैं ईद मुबारक पेश करती हूँ और अपने तमाम हिदायत के नाज़रीन को। और माशाल्लाह से मैं ये कहूँगी, एक तो आपने इतने खूबसूरत जो है वो फूल सजाए हुए हैं और ऊपर से हमारे हिदायत टीवी के प्रेजेंटर्स का जो गुलदस्ता है उसकी तो क्या बात है। माशाल्लाह आप लोगों को अल्लाह मियां सलामत रखे, नज़र बंद से बजाय बहुत ही
खूबसूरत और यूनिटी के साथ आप माशाल्लाह बहुत ही एहसन जो है वो शो कर रहे हैं, और ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं अपने घर में बैठी हुई हूँ, और माशाल्लाह जो है वो हिदायत टीवी अगर ना स्विच ऑन हो तो लगता है कि कोई रौनक ही नहीं है। माशाल्लाह आपने रौनक लगाई हुई है, तो मौला आपको सलामत रखे, और तमाम जितने भी हमारे नाजरीन हैं, जितने भी हमारे उलमाए कराम हैं, जितने भी प्रेजेंटर्स हैं जो कि इतने खूबसूरत प्रोग्राम पूरे माह रमजान में पेश करते रहे हैं, इतनी मेहनत से हर चीज के ऊपर, आप लोग जानते हैं, आप लोग खुद ये काम करते हैं कि कितनी मेहनत लगती है। एक थोड़ा सा 15 मिनट 20 मिनट आधे घंटे का प्रोग्राम होता है, लेकिन उसमें इतनी एफर्ट डलती है, और माशाल्लाह से आप लोगों ने पूरे जो है वो महीने मेहनत की है, स्पेशली सहर बहन ने तो बहुत ही ज्यादा जो है वो की है, तो मैं सब लोगों को आपको मुबारकबाद ईद की भी देती हूँ, बेहतरीन प्रोग्राम करने की भी देती हूँ, और क्या कहते हैं मौला से यही दुआ करते हैं अल्लाह से कि अल्लाह ताला आप लोगों को और ज्यादा इनामात से और ज्यादा करामात से नवाजे। तो कीप अप द गुड वर्क माशाल्लाह, और हमें भी अपने दुआओं में याद रखिएगा, और उन लोगों को जिन्होंने के शहदा ने जिनकी वजह से कि हमारी मिलत जो है वो चल रही है, तो जिन्होंने अपना खून बहाया है हमारे उसके लिए, तो जरूर उनको भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। और मैं इन तमाम लोगों से यही कहती हूँ कि जो कि आज खुशियां मना रहे हैं, कि अपनी खुशियों में उन गरीबों को, उन शहदा की फैमिलीज को जरूर याद रखें, और क्योंकि जाहिर बात है कि वो हमारी फैमिलीज हैं, अगर हम उनका साथ नहीं देंगे, हम उनको याद नहीं रखेंगे, तो फिर कौन रखेगा। तो माशाल्लाह से कि आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और इसी के साथ इजाजत चाहती हूँ, अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत ईद मुबारक हो निकत बहन, और आप भी हमारे साथ शामिल होती तो और भी ज्यादा मजा आता। ये हिदायत के गुलदस्ते का एक हिस्सा है, फूल है, और जो है इनके जो अपने प्रोग्राम्स होते हैं वो इस कदर हसीन प्रोग्राम्स होते हैं, स्ट्रॉन्ग शाम हिदायत इन्होंने पूरे रमजान में किया, उसके अलावा इन्होंने बंधन रमजानों से पहले प्रोग्राम बंधन में बांधना जी, वो दोबारा उसकी बड़ी डिमांड है बंधन के हवाले से, और फिर वो जो आप कुकिंग शो आपका होता है उसके अंदर नई नई तरकीबें लेके आए, ताकि उसको हम फिर खाने की बात हो रही। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी कौन भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं, आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। आप अपने टीवी का वॉल्यूम कम कर दें तो बेहतरीन आवाज आएगी। जी कौन भाई, गिलगित से? शकील बात कर रहा हूँ, गिलगित से। शकील साहब खुशामदीद, खुशामदीद फरमाइए जी। आपका ये प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है माशाल्लाह, बहुत शौक से देखते हैं आपका इस प्रोग्राम। बहुत बहुत शुक्रिया पेशावर के जो शहीद बच्चे हैं। टेलीफोन लाइन ड्रॉप होगी, दूसरी कॉल लीजिएगा, ड्रॉप हो गई, दूसरे कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब माजिद मुसावी साहब अमेरिका से खुश आमदीद। बहुत बहुत ईद मुबारक आप सबको। माजिद मुसावी का ईद मुबारक, और जितना गुलदस्ता वगैरह क्या आपका स्टेज है, खुदा पंजतन पाक बारहमाम 14 मासूम सब शामिल है आपके प्रोग्राम में, सारी दुनिया के साथ साथ इतनी खुशी हो रही है जिसके, और पूरा महीना जो है क्या आप लोग महीने से इतना अच्छे प्रोग्राम्स करे हैं जिसके मैं दिल खुश होता था, और मौला सत्तर से जब नारा लगता था तो सारी दुनिया अली अली करती है माशाल्लाह। ये आप बोले सर प्रसारणों का बहुत मैं शुक्रगुजार हूँ, और इंशाल्लाह ताला रहूंगा, अब मैं अपनी मदद करता हूँ सब मिलकर मैं ईद की खुशी में, और सब मेरे मौला का नाम अल्लाह रसूल का बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर अकबर, नारे रिसालत या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नारे हैदरी, नारे खैबरी, नारे सदरी, दम दम अली अली, दम दम अली अली, हर दम अली अली, हर दम अली अली, अम्मा सल्लल्लाहु मुहम्मद वाले मुहम्मद, हुसैनिया जिंदाबाद, हुसैनिया जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद,
हिदायत टीवी जिंदाबाद, आपकी टीम जिंदाबाद, शुक्रिया यारी मदद माजिद मुसी निर्जी, सलामत रखे, खुश और खुर्रम रखे, आराध रखे आप सब, आपकी फैमिली को और आपकी टीम को, खुदा हाफिज़, यारी खुदा हमारे ऊपर हमारे बुजुर्गों का भी साया जो है वो सलामत रखे। माजिद मुसवी साहब अमेरिका से शामिल होते हैं और इबादत अंजाम देते हैं, हमारी हौसला अफजाई करते हैं, बहुत ही माशाल्लाह जो है वो मुहिब अहले बैत हैं, मौला इनको सेहत दे, ज़िंदगी दे जनाब। तो ये कलाम माशाल्लाह महमूद करीमी क्या जानते हो, और जो मैंने ये वो खुद ही लिखता हूँ और भी कहते हैं और कॉल करें माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम शामदीद कहते हैं आपके शो में, और टेलीविजन सेट की आवाज बंद कर दें प्लीज, कॉल कट करें। लेकिन यहाँ आपसे एक मरतबा फिर ईद की मुबारकबाद है, और यकीनी तौर पे आपकी शिरकत के लिए ही हम हैं यहाँ पे, ये बज़्म इसीलिए सजाई गई है कि ईद की मुबारकबादें आपको दें और आपसे समेटे भी और ख़ूबसूरत लम्हात भी गुजारें टेलीविज़न की तरफ से। लेकिन जब आप कॉल करते हैं तो इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि अपने टेलीविज़न की आवाज़ को, अपने टेलीविज़न सेट की आवाज़ को बंद कर दीजिए, ताकि आप हमारी बात जो है वो तरीके से सुन सकें और हम आपकी आवाज़ जो इको होती है वो फिर ना हो पाए, तो फिर कॉल करने की जहमत जो है वो आपको आप कम्युनिकेशन नहीं होगी उस सूरत हाल में ना। तो देखिए कॉल, अस्सलाम वालेकुम, तो आप गुफ्तगू फरमा रहे थे कलाम। तो कलाम के बारे में ये सुना है भाई बहुत, अगर आप कोई ईरानी हो जो इश्क से सुनता है, इश्क से सुनता नहीं वो इमाम महदी को बस मानता है, उनसे बस पूछो उनको वो याद आ जाएगा ये दीदा ने लो यमा है तो किसने लिखा है। और मैंने जाहिर सी बात आधा मैंने काटा है और आधा अपने इंग्लिश में डाला है ताकि तो दोनों का दुनिया में हो फारसी का। बस कलाम बड़े खूबसूरत, इश्वास ताबिल फाज जो हाज हिलाली का है, अब्दुर्रज़ा हिलाली का, उनका है वो काफ़ी लोग पढ़ते हैं। मैंने ये महमूद करीमी से सुना था, मगर मैंने हिलाली से पहले सुना था इश्क अल्फाज, इश्क ज़ाकिर जिनके इंतकाल हो गया है। जवान बहुत पसंद दीदे जवान से मैंने वो उनकी पसंद ले ले। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, ईद मुबारक, वेलकम टू द ईद शो। पीर मौला अली मदद, कौन भाई कहां से? जनाब से सफीर से नकवी, जनाब से पाकिस्तान से डिस्ट्रिक्ट दादू से बोल रहा हूं। जनाब जिला दादू से खुशामदीद कहते हैं सफीर साहब। तमाम दोस्तों को सबसे पहले दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ, और बिलखसूस जो हमारे प्रोग्राम के प्रोड्यूसर है उसको भी मैं सलाम पेश करता हूँ। इमाम ज़माना उनकी मदद और नुसरत फरमाए। और आपसे जनरली एक रिक्वेस्ट है मेरी कि मैं 2012 में करबला जाते हुए रास्ते में मसूम में बम ब्लास्ट में शदीद जख्मी हुआ था और मेरे 40 दोस्त शहीद हुए थे उसमें। मैं अभी तक जेर इलाज हूँ। आगा जावेद साहब से मैंने रिक्वेस्ट की है प्लीज काइंडली मेरी इसमें ऑपरेशन में मेरी हेल्प करें, ताकि मैं इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के मिशन में सरगर्म रहूं और मेरी अफजाई हो सके। और मैं आपके प्रोग्राम से मैं भी खुश हूँ, और इंडियन सिंह में तकरीबन डिस्ट्रिक्ट दादू में हिदायत चल रहा है और तमाम मोमिन देख रहे हैं, इसका इस्तेफादा ले रहे हैं। ठीक है नकवी साहब, आपका नंबर जामे मस्जिद इमाम ज़माना की तरफ से सलाम कबूल करना और तमाम दोस्तों को ईद उल फितर के दुआएं और मुबारकबाद पेश कर। आपका नंबर मैंने नोट कर लिया है, आपका नंबर नोट कर लिया है और इंशाल्लाह रابطہ कर लेंगे आपसे। बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह, आप शामिल हुए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जनाब तकवी साहब, खूबसूरत महफिल से जनाब, बहुत खूबसूरत महफिल आपने सजा रखी है, खुदावंद ने उसको कायम दायम रखे। मेरे खानदान की तरफ से आप सबको और हिदायत टीवी वालों को जितने भी मोमिनीन मोमिनात थे सबको ईद की दीदी मुबारकबाद। बहुत बहुत मुबारक आपको, खैर मुबारक लोगों को।
खुदावंद आलम हम सब के लिए इसको मुबारक करे और हमारे अंदर इत्तेहाद पैदा हो और हमारी इबादतें कबूल की गई हों और हमें अपने खुदा वाले अपने फजल से निहाल करे। ईद व आजमन व जुमला जहाँ आमीन बाद। आपको भी हिदायत टीवी की जानिब से, उसकी इंतज़ामिया की जानिब से, तमाम नाजरीन की जानिब से, वो नाजरीन ख़ास तौर पे जिनको आपकी कॉल्स का बहुत ज़्यादा इंतज़ार रहता है, क्योंकि आप जैसे नाजरीन और जो कॉल आप करते हैं उसके अंदर मुकम्मल अवेयरनेस होती है, तालीम होती है, रहनुमाई होती है, आप जो कोट करते हैं उसको हमें सुन के समझ के, और बाज़ औक़ात तो उसको मैंने पढ़ा भी है जाके, जो भी आपने कोटेशंस दिए हैं बहुत अच्छे, आप आगे की तरफ बढ़ाते हैं। आपका कॉल करने का और हिदायत के साथ रहने का बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, खुश आमदीद कहता हूँ मैं आपको और ईद मुबारक कहता हूँ। वालेकुम अस्सलाम, कौन बहन कहाँ से बात कर रही हैं? हमें ड्रॉप हो गई और हम पहले भी गुजारिश कर चुके हैं एक मरतबा और अभी खिदमत में गुजारिश करेंगे कि जब भी आप कॉल करें तो अपने टेलीविज़न सेट की आवाज़ बंद कर लें, क्योंकि उसके ऊपर डिले होता है। आप बात टेलीविज़न से हमें मत सुने कम्युनिकेशन, बल्कि हमारे डायरेक्ट जो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर रहे हैं तो डायरेक्ट सुनिए। टेलीविज़न सुनने के बाद आपको सही से जो है वो हमारी कम्युनिकेशन बात जारी नहीं रह पाएगी, मुनक़ता हो गई थी। तो आपने माशाल्लाह एक बहुत खूबसूरत नाम लिया था, सैयद जवाद ज़ाकिर का। क्या बात है, अब हम उनके बारे में क्या सुनाएं? तो आपने तो उनका नाम बताया था मुझे, तो वो बहुत बहुत अच्छे शायर थे। इंशाल्लाह मैं अगर एक और दफ़ा मुझे ज़्यारत हो ईरान की तो मैं उनके कब्र को ज़रूर मिलने जाऊँगा। हाँ, वो उनके कुम के अंदर है, जो उन्हें कब्रिस्तान नहीं बनी कुम का। पहले मुझे, मैं जब ईरान गया था 2009 में, तो मैं मुझे नहीं पता था क्योंकि वो फात हो गए थे, मगर उनके हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, ये कौन बहन कहाँ से बात कर रही हैं? आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। जी मैं गोड अब्दुल मलिक से बात कर रही हूँ, मेरा नाम तहमीना है। जी तहमीना कहिए, क्या कहना चाहती हैं? मैं ये कहना चाहती थी कि मेरे घर वालों की तरफ से, मेरे पेरेंट्स की तरफ से, मेरे पूरे खानदान रिलेशन एनीथिंग। जी आप हमें सुनिए, मुबारक हो आप। जी जी आप टीवी बंद करके ना हमारी बात सुने फोन से, टीवी की आवाज बंद कर दें, टीवी की आवाज बंद करके आप हमारी बात सुने। मेरा ख्याल चले अभी हमें जाना, आपको खैर बहुत बहुत मुबारक हो, आपको भी ईद की। मेरा ख्याल है थोड़ा सा वो आपको हो रहा था जो डिले, उसकी वजह से बात नहीं हो पाई, लेकिन आपका मकसद जो था वो ईद मुबारक कहना था। हमारी तरफ से भी आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। हमें फिर जाना होगा एक छोटे से वक्फे की तरफ, वक्फे के बाद हम आपसे दोबारा मिलेंगे और ईद की इस खुशगवार घड़ियों को जो है आपके साथ मनाएंगे। चलते हैं एक छोटे से ब्रेक की तरफ।